Welcome to lecture number 13 of Final Accounts with Adjustments, Financial Statements with Adjustments. हमारी सारी adjustments complete हो चुकी हैं, but you know, accounts means practice. तो जब तक ये chapter ख़त्म नहीं होता तब तक हम daily दो questions करेंगे. एक question मैं आपको करवाऊँगा और दूसरा discuss करेंगे जो आप अपने आप करेंगे. That means we have moved to the topic comprehensive, exclusive of GST. Once we'll complete that, we'll move comprehensive questions inclusive of GST. Let's proceed. Question number 21. Question number 21. From the following trial balance and adjustments of Messrs. Krishna, prepare trading account, P&L account for the year ended and the balance sheet. Question mein balance sheet puchi hai, tabhi banani hai. Nahi puchi, toh ignore that. इस क्वेश्चन में अगर मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करूं तो वो है प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन. आप चेक कर सकते हैं प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन गिवन है. तो डेप्रिसिएशन कैसे चार्ज करते हैं हमें पता है, बट इस क्वेश्चन में प्रोविजन क्रिएट की हुई है. तो एस पी एंड एल में डेबिट साइड, एसेट में से माइनस करने की जगह प्रोविजन में एड करेंगे वो चीज. द स्टॉक ऑन क्लोजिंग इज 12,450, दैट मीन्स क्लोजिंग स्टॉक. Rent was outstanding and outstanding office expenses, 400 bad debts, 5% provision for doubtful debts, provide 2% discount on debtors. So, जो हमने adjustment 16 की है, provision for discount वो भी इसमें है. Depreciate plant and machinery at 10% and business premises for this. Manager is entitled for commission 7% on net profit. Before charging such commission, 7/100. After charging such commission, 7/107 of rough net profit. इस क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा, तो इट इज आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन 7/107. लेट स्टार्ट विद द क्वेश्चन. मेक द फॉर्मेट इन द बुक्स ऑफ मेसर्स कृष्णा. इन द बुक्स ऑफ मेसर कृष्णा, trading and profit and loss account, for the year ending 31st March 18, particulars, amount, particulars, amount. Trading and P&L continued. This is P&L continued. Working note or rough work. Balance sheet as at 31st March 18. Liabilities amount. Assets amount. First, sundry debtors, asset. Sundry debtors, assets. How much are sundry debtors? 32,400. Minus further bad debts. Question mein niche given hai, further means new bad debts, 400. Minus further discount. Nahi hai. Left with 32,000. Minus new provision for doubtful debts. New provision for doubtful debts is 5%. 32,000 का 5% 1600. Left with 30,400 minus
न्यू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट 2% 30,400 का 2% 608 दैट वुड बी 32,400 माइनस 400 माइनस 5% माइनस 3% 29488 कितना परसेंट माइनस किए 2 आई गेस मैंने 3 किए 30,400 माइनस 2% 29792 आई थिंक पहले मैंने 3% कर दिया था यस और ये जाएगा P&L में डेबिट साइड विल सी लेटर ऑन ओपनिंग स्टॉक ट्रेडिंग में डेबिट साइड कैश इन हैंड कैश एट बैंक एसेट्स कैश इन हैंड and cash at bank 1145 plant and machinery asset -17,500 depreciation नहीं करेंगे क्योंकि प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन है ऑफिस एक्सपेंसेस P&L में डेबिट साइड 2 ऑफिस एक्सपेंसेस 1075 सेल्स रिटर्न सेल्स में से माइनस 5500 सैलरीज P&L में डेबिट साइड एंड नथिंग प्रीपेड और आउटस्टैंडिंग ट्रिपल 25 कैरेज आउटवर्ड P&L में क्रेडिट साइड दिस इज कैरेज ऑन सेल्स P&L में डेबिट साइड रेंट इनडायरेक्ट एक्सपेंस टू रेंट 2100 और क्वेश्चन में गिवन है अनपेड अनपेड स्टैंड्स फॉर आउटस्टैंडिंग आउटस्टैंडिंग रेंट गिवन है 85 2185 आउटस्टैंडिंग रेंट is a liability 85 insurance premium life insurance premium hota to drawings hoti P&L account debit side 2 insurance premium 4000 without any adjustment purchases debit side of trading account ₹1,20,000 discount to customers ko discount diya hai ye ho gaya discount allowed purana discount allowed discount account banayenge kyunki provision for discount allowed hai business premises establishment asset business premises 34,500 commission P&L mein credit side by commission
5200. Is there any adjustment related to that? No, we don't. क्रेडिट बैलेंस है, ट्रायल बैलेंस है, इसलिए इनकम हुई. सेल्स 1,40,000, क्रेडिट साइड ऑफ ट्रेडिंग अकाउंट. बिल्स पेबल, लाइबिलिटी, $7,500. परचेजेस रिटर्न, ट्रेडिंग में परचेजेस से माइनस, माइनस रिटर्न्स, $11,300. कैपिटल लाइबिलिटी $79,500. सन्ड्री क्रेडिटर्स लाइबिलिटी 5,650. प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन लाइबिलिटी, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, इसको अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन भी कहते हैं. दिस इज अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन ऑल्सो, 5,000. और नीचे लिखे डेप्रिसिएशन चार्ज कीजिए. डेप्रिसिएशन चार्ज करनी है प्लांट एंड मशीनरी पे 10%. इसका 10%, 17,500 का 10%, एक P&L में डेबिट साइड, एक P&L में डेबिट साइड, टू डेप्रिसिएशन ऑन प्लांट एंड मशीनरी, और एक एसेट से माइनस, एक एसेट से माइनस. बट एसेट से माइनस नहीं करेंगे क्योंकि प्रोविजन है, इसलिए प्रोविजन में प्लस करेंगे. एंट्री होती है डेप्रिसिएशन टू प्लांट या डेप्रिसिएशन टू प्रोविजन. तो डेप्रिसिएशन टू प्लांट, प्लांट में से माइनस, डेप्रिसिएशन टू प्रोविजन, प्रोविजन में प्लस, और डेप्रिसिएशन डेबिट है उसे तो खत्म करने के लिए P&L में ही डालेंगे. और बिल्कुल इसी तरीके से बिजनेस प्रीमिसेस पे 2% की डेप्रिसिएशन है, इसका 2% 34,500 का 2%, 690, 34,500 का 2%, 690, इसमें से 690 माइनस नहीं करेंगे, इसमें 690 प्लस, और P&L में डेबिट साइड टू डेप्रिसिएशन ऑन बिजनेस प्रीमिसेस 690. ये हो गया 10% ऑफ 17,500 और ये हो गया 2% ऑफ 34,500. इस क्वेश्चन का मेन पॉइंट यही था, इस पे स्टार मार्क कीजिए. ये हमने सेकंड लेक्चर में समझा था बट उसकी ट्रीटमेंट अब हुई है. पूरे ट्रायल बैलेंस में कहीं भी परसेंटेज नहीं है, आई रिपीट, पूरे ट्रायल बैलेंस में कहीं भी परसेंटेज नहीं है. देयर इज नो हिडन एडजस्टमेंट. द स्टॉक इज 12,450, क्लोजिंग स्टॉक दो जगह, एक ट्रेडिंग में क्रेडिट साइड बाय क्लोजिंग स्टॉक, एक ट्रेडिंग में क्रेडिट साइड 12,450, और एक बैलेंस शीट में एसेट साइड 12,450. रेंट वॉज आउटस्टैंडिंग 85, लाइबिलिटी रेंट में प्लस, 150 आउटस्टैंडिंग फॉर ऑफिस एक्सपेंसेस, आउटस्टैंडिंग ऑफिस एक्सपेंसेस लाइबिलिटी, और ऑफिस एक्सपेंसेस में प्लस, ऑफिस एक्सपेंसेस में प्लस, ये रहा ऑफिस एक्सपेंस, इसमें प्लस करेंगे. ओहो, ये तो हमने इनर कॉलम में लिखा ही नहीं, तो कटिंग कर दे, क्या जरूरत पड़ी है, प्लस ही करना है ना, अलग लिख दो. टू आउटस्टैंडिंग ऑफिस एक्सपेंसेस, दैट वुड बी 150. आई होप यू गॉट इट, टोन समझ आ गई आपको. टू ऑफिस एक्सपेंसेस 1075 प्लस आउटस्टैंडिंग 150, समथिंग प्लस समथिंग आउटर कॉलम में, प्लस ही करना है ना. अब ये नहीं आप कटिंग करने लगेंगे, इनर कॉलम में लिखेंगे, ऐसा कोई जरूरी नहीं है. आप उसको अलग रिकॉर्ड कर दो, टू आउटस्टैंडिंग ऑफिस एक्सपेंसेस, कूल, परफेक्ट. 400 फॉर रिटर्न ऑफ एज बैड डेट्स, बैड डेट्स से माइनस, डन. 5% न्यू प्रोविजन, डन. 2% न्यू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, डन. डेप्रिशिएशन, डन. मैनेजर को कमीशन देनी है, वो तो बिल्कुल लास्ट में आएगा, मैनेजर को लास्ट में कमीशन देंगे. सो अब प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, हाउ मच बैड डेट्स. मैं अकाउंट नहीं बना रहा हूं, अब
अब मैं अकाउंट नहीं बनाऊंगा, अब हम कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चंस पे मूव कर गए, अब मैं वर्किंग नोट में शो करूंगा पुराने बैड डेट्स। पुराने बैड डेट्स हैं, आई गेस जीरो बैड डेट्स हैं ही नहीं पुराने, यस जीरो प्लस फर्दर बैड डेट्स 400 प्लस न्यू प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। हाउ मच इज न्यू प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स? 1600 माइनस ओल्ड प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। न्यू प्रोविजन बैलेंस शीट से देखिए, ओल्ड प्रोविजन है ही नहीं, तो ये आ गया 2000। आप अकाउंट बना के भी चेक कर सकते हैं, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स अकाउंट बनाएंगे पता लगेगा। सो 2000 टू प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स वर्किंग नोट 2000। अब वर्किंग नोट प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, डिस्काउंट अलाउड, ये आप देखेंगे ट्रायल बैलेंस से पुराना, पुराना डिस्काउंट अलाउड है 1100 प्लस फर्दर डिस्काउंट। फर्दर डिस्काउंट आपको मिलेगा बैलेंस शीट से या एडजस्टमेंट में, नीचे कुछ भी नहीं है, प्लस न्यू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट। हाउ मच इज न्यू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट? 608 माइनस ओल्ड प्रोविजन फॉर डिस्काउंट। ओल्ड प्रोविजन फॉर डिस्काउंट आपको मिलेगा ट्रायल बैलेंस से, नहीं है मतलब इसी साल से प्रोविजन बनानी शुरू की है, पुरानी प्रोविजन है ही नहीं। 1708 तो टू प्रोविजन फॉर डिस्काउंट वर्किंग नोट 1708। सम कंप्लीट हो चुका है, मैनेजर को कमीशन देनी है, विल बी गिविंग इट लेटर ऑन। 1,20,000 माइनस 1130, नेट परचेजेस आ गई 1188.70 और नेट सेल्स आ गई 134,500। और इधर से प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन आ रही है 7440। Yes. So, I'm giving you 2 minutes to verify that. उसके बाद हम question complete करेंगे. That means manager को commission देंगे and calculation करेंगे. Take 1 minute for trading and P&L account, and then 1 minute for the balance sheet. Moving to the balance sheet, have a look for the same.
Let's find the gross profit, net profit and the total of balance sheet now after considering the manager commission. So the total of trading account is 134,500 plus 12,450. Credit side is 146,950. We'll get the gross profit as 6,080. To gross profit balance 6,080. $134,500 = $12,450 - $22,011.88.70. Right. The gross profit will be transferred to P&L account by gross profit. अब हमने देनी है मैनेजर को कमीशन. क्योंकि हमने देनी है मैनेजर को कमीशन तो हम नेट प्रॉफिट निकालेंगे रफ में. तो वर्किंग नोट में पी एंड एल अकाउंट का क्रेडिट साइड का टोटल सिक्स जीरो एट जीरो फिफ्टी टू हंड्रेड इलेवन टू एटी. और अब डेबिट साइड का टोटल 1075 प्लस 2225 प्लस 300 प्लस 2185 प्लस 4000 प्लस 750 प्लस 690 प्लस 150 प्लस 2000 प्लस 1708. ये जो रफ में नेट प्रॉफिट आएगा उस पर हम कमीशन देंगे. डेबिट साइड का टोटल आ रहा है 16083. तो ये आ गया नेट लॉस 4803. अगर ये प्रॉफिट आता तो हम क्या करते, नेट प्रॉफिट इनटू 7/107. नेट प्रॉफिट जो भी आता इनटू 7/107 वो बनती मैनेजर कमीशन और उसको डालते डेबिट साइड ऑफ पी एंड एल एंड बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड. डेबिट साइड ऑफ पी एंड एल और बैलेंस शीट में लाइबिलिटी साइड. फिर हम नेट प्रॉफिट निकाल के कैपिटल में प्लस करते. बट इस क्वेश्चन में ऐसा नहीं है क्योंकि लॉस आया तो यहां पे मेंशन कर देते हैं इसी के नीचे मैनेजर विल नॉट बी एंटाइटल्ड for any commission as there is loss. Profit hota to dete. So by net loss that is 4803 total 16083. Loss will be subtracted from capital (79,500 - 4,803) = 74,697, and your balance sheet should match. $95,522. Perfect. So take your time, full fledged question, 1 minute, then we'll move to the new question जो मैं revise आपको explain करूंगा, discuss करूंगा और वो question आप अपने आप करेंगे.
Please open question number 26. Please open question number 26. ये क्वेश्चन आप सेल्फ अपने आप करेंगे. जो इसकी एडजस्टमेंट्स हैं इंपॉर्टेंट वन, वो मैं आपको बोर्ड पे सॉल्व करवा रहा हूँ. एंड लेक्चर छोटा है, आपके पास टाइम है, प्रैक्टिस करेंगे. सिर्फ सुनने से नहीं होता अकाउंट्स, करने से होता है. क्वेश्चन नंबर 26. फॉलोइंग वॉज द ट्रायल बैलेंस ऑफ मिस्टर भरत एज ऑन 31st March एंड ही डिजायर्स टू प्रिपेयर हिज फाइनल अकाउंट्स. कैपिटल लाइबिलिटी प्लांट एंड मशीनरी एसेट, ऑफिस फर्नीचर एंड फिक्स्चर्स एंड फिटिंग्स एसेट, ओपनिंग स्टॉक ट्रेडिंग, अक्रूड कमीशन ओनली एसेट, कमीशन अर्नड बट नॉट रिसीव्ड, कमीशन में प्लस हो चुकी है ओनली एसेट, संडे डेटर्स एसेट, कैश इन हैंड कैश इन बैंक एसेट, वेजेस ट्रेडिंग, सैलरीज P&L, परचेजेस ट्रेडिंग, सेल्स ट्रेडिंग, बिल्स रिसीवेबल एसेट, बिल्स पेएबल लाइबिलिटीज, सन्ड्री क्रेडिटर्स लाइबिलिटी, रिटर्न इन वर्ड सेल्स रिटर्न, सेल्स में से माइनस, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स ओल्ड प्रोविजन, ड्रॉइंग्स कैपिटल में से माइनस, रिटर्न आउटवर्ड परचेज रिटर्न, रेंट डेबिट ऑफ P&L, फैक्ट्री लाइटनिंग एंड हीटिंग डेबिट ऑफ ट्रेडिंग, इंश्योरेंस P&L, जर्नल एक्सपेंसेस P&L, बैड डेट्स P&L, डिस्काउंट दोनों तरफ है, एक है डिस्काउंट अलाउड, एक है डिस्काउंट रिसीव्ड. डिस्काउंट रिसीव्ड डाल दीजिए P&L में क्रेडिट साइड, डिस्काउंट रिसीव्ड डाल दीजिए P&L में क्रेडिट साइड, और जो डिस्काउंट अलाउड है, आई रिपीट, जो डिस्काउंट अलाउड है उसकी हम एडजस्टमेंट करेंगे. क्लोजिंग स्टॉक इज 52,000, ट्रेडिंग में क्रेडिट साइड, बैलेंस शीट में एसेट, 3 months फैक्ट्री लाइटनिंग एंड हीटिंग ड्यू बट नॉट पेड 300, तो बेसिकली 100 पर मंथ हो गया. आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस में प्लस एंड लाइबिलिटी, 5% डेप्रिसिएशन शुड बी रिटर्न ऑफ फ्रॉम फर्नीचर, फर्नीचर से माइनस, एंड डेबिट साइड ऑफ P&L. राइट ऑफ फर्दर बैड डेट्स 700, 700 रुपए के बैड डेट्स हैं, न्यू बैड डेट्स. प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स इज इंक्रीज टू 3000, दिस इज न्यू प्रोविजन, सीधी अमाउंट गिवन है, न्यू प्रोविजन. प्रोविजन फॉर डिस्काउंट इज 2%, डिस्काउंट प्रोविजन बनानी है डिस्काउंट अलाउड पे 2%. ड्यूरिंग द ईयर अ मशीनरी परचेज 20 बट इट वॉज डेबिटेड टू परचेजेज अकाउंट, मशीनरी खरीदी बट गलती से परचेजेज में डाल दिया, मशीनरी खरीदी बट गलती से परचेजेज में डाल दिया, तो परचेजेज में से माइनस, मशीनरी में प्लस, परचेजेज में से माइनस, मशीनरी में प्लस, रेक्टिफिकेशन. और अगर मशीनरी नहीं है तो नई मशीनरी क्रिएट कर लो. अगर ट्रायल बैलेंस में मशीनरी नहीं है, देयर इज नो मशीनरी इन ट्रायल बैलेंस, देन क्रिएट द न्यू मशीनरी. कूल. P&L में कितना जाएगा वो मैं अब आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूं. प्रोविजन फॉर डिस्काउंट एंड प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, 26th क्वेश्चन, वो मैं वर्किंग नोट शो कर रहा हूं. क्वेश्चन 26 सेल्फ, उसका वर्किंग नोट मैं बना रहा हूं. बैड डेट्स आपको बैड डेट्स नजर आएंगे ट्रायल बैलेंस में, यस 2500, उसमें प्लस करेंगे फर्दर बैड डेट्स, फर्दर बैड डेट्स आपको नीचे नजर आएंगे जो कि है 700, उसमें प्लस करेंगे न्यू प्रोविजन, न्यू प्रोविजन डायरेक्टली गिवन है 3000 क्रिएट करनी है, और उसमें से माइनस करेंगे ओल्ड प्रोविजन. और ऊपर अगर आप ध्यान दें आपको ओल्ड प्रोविजन नजर आ रही है 2500, सो 2500 के बैड डेट्स, 2500 की पुरानी प्रोविजन, 700 के नए बैड डेट्स, 3000 की न्यू प्रोविजन. सॉल्व करके आ रहे 3700, ये P&L में
डेबिट साइड आ जाएगा। अब बिल्कुल ऐसा ही एक वर्किंग नोट बनाएंगे डिस्काउंट के लिए। डिस्काउंट अलाउड, ये आपको ट्रायल बैलेंस से नजर आएगा। डिस्काउंट अलाउड 6500, डिस्काउंट अलाउड आपको नजर आएगा 6500। उसमें प्लस करेंगे फर्दर डिस्काउंट, जो कि एडजस्टमेंट में होगा, जो इस क्वेश्चन में नहीं है। उसमें प्लस करेंगे न्यू प्रोविजन, न्यू प्रोविजन 2% है, देखनी पड़ेगी कितनी है, लेट्स सी। ये तो जब आप बनाएंगे तो आपको पता चलेगा बैलेंस शीट में। हमारे पास डेटर्स हैं 45700, उसमें से माइनस करेंगे फर्दर बैड डेट्स, जो कि है 700। उसमें से माइनस करेंगे फर्दर डिस्काउंट, फर्दर डिस्काउंट हमारे पास नहीं है, तो ये आ गया 45000। उसमें से माइनस करेंगे न्यू प्रोविजन डाउटफुल डेट्स की, परसेंटेज में होता है बट इस क्वेश्चन में डायरेक्टली गिवन है 3000, तो ये आ गया 42000। फिर इसमें से माइनस करेंगे न्यू प्रोविजन डिस्काउंट की, जो कि है 2%, 2% इसका 2100, 42000 का 2%, 42000 का 2%। ओके, थैंक गॉड आई हैव कैलकुलेटेड दैट। क्योंकि मैं 5% कैलकुलेट कर लिया था जबकि 2% गिवन है। 42000 माइनस 840 इज 41160। सो 45700 के डेटर्स, जिसमें से 700 के फर्दर बैड डेट्स हुए, फर्दर डिस्काउंट 0, न्यू प्रोविजन लगी 3000 और न्यू प्रोविजन लगी 840, तो 41160। तो न्यू प्रोविजन है 840 माइनस ओल्ड प्रोविजन, ओल्ड प्रोविजन ट्रायल बैलेंस में गिवन होगी जो कि नहीं है। पॉजिटिव आ रहा है तो पी एंड एल में डेबिट, नेगेटिव आ रहा है तो पी एंड एल में क्रेडिट, तो इट विल गो टू द डेबिट साइड ऑफ पी एंड एल अकाउंट। 6500 प्लस 840 7340। तो ये क्वेश्चन आप अपने आप करेंगे 26th। इसमें तीन चीजें इंपॉर्टेंट है, पहली अक्रूड कमीशन ट्रायल बैलेंस में है तो एसेट में जाएगा, दूसरा प्रोविजन फर्दर बैड डेट्स, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, ये मैंने समझा दिए, जिसको मैं अभी एक मिनट दूंगा आपको नोट डाउन करने के लिए। और उन्होंने बोला है 20000 की मशीनरी परचेजेस में डाल दी, तो हम परचेजेस से कर देंगे माइनस ट्रेडिंग अकाउंट में, और मशीनरी में कर देंगे प्लस बैलेंस शीट में एसेट साइड। और अगर पुरानी मशीनरी नहीं गिवन तो एक नया एसेट क्रिएट कर देंगे। क्लियर? टेक योर 1 मिनट एंड दिस इज ऑल अबाउट आवर लेक्चर नंबर 13। टेक योर टाइम, स्पीड। This is all about lecture number 13.
comprehensive. We'll continue the comprehensive questions, inclusive and exclusive of GST, in further lectures. Bye-bye. Take care. God bless.